की दुकान पूरी तरह से सज गई है। आज जो है दीपावली है और दीपावली को लेकर बाज़ारों में पूरे भीड़ लग रही है। पटाखा कहाँ से मंगाते हैं? बनारस से। कितने का पटाखा बेच देते हैं? 20-25 हज़ार का। 20-25 हज़ार का बिक जाता है पर सीजन। और इससे कितने लोगों को रोज़गार आप दिए हैं? रोजगार हम नहीं देते। रोज़गार का मतलब कुछ आपके यहाँ खटते होंगे ना? 2-3 आदमी हैं। 2-3 आदमी को, वही बात, रोज़गार देते हैं। क्या नाम है आपका? नाम बता दें। हाँ असगर नाम है। हाँ, सभी कौन हो रहा है?